सांस खींचो, सांस छोड़ो, फिर से लंबी सांस खींचेंगे, सांस छोड़ो, लंबी सांस खींचेंगे, सांस छोड़ो, फिर से लंबी सांस खींचेंगे, सांस छोड़िए, लूज रखेंगे, ये थोड़ा पेन करता, कहीं कोई इंजरी तो नहीं है, न्यू लूज रखेंगे, लूज लूज, वो breathe in, breathe in, breathe out. Breathe in, breathe in, breathe out. सामने देखिए, सामने देखेंगे, ये जो हम बन रहे हैं ना, अभी इसके लिए मैं कर रहा हूँ। दोनों हाथ सर के पीछे रखेंगे, ऑन है, नीचे रखेंगे बॉडी को, हाथ पकड़ कर रखेंगे, लूज लूज, एक बार चेक करेंगे कोई पेन तो नहीं है, कभी नहीं, लूज रखेंगे, अभी एक लंबी सांस लेंगे, सांस छोड़ो, तो दोस्तों हमारे साथ हैं मैम अनीता मैम। मैम को नेक पेन और बैक पेन था और मैम से अभी हम जानेंगे, हमने मैम को एक काइरो और फिजियो का सेशन दिया है कि ये पेन कितने दिन से था और मैम को एक सेशन के बाद कैसा लग रहा है अभी। मैम बताइए प्लीज़। मैं आज फर्स्ट टाइम आई हूँ इस सेशन में और मेरे पिछले 4 से 5 साल तक ये प्रॉब्लम रहा, स्पेशली बैक में
और ये मूवमेंट करने में प्रॉब्लम्स होते थे जैसे कि आपने भी देखा। तो आज फर्स्ट सेशन के बाद ही मुझे 90 to 95% मुझे अच्छा लग रहा है। मूवमेंट में काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी आए हैं और मैं हाईली रिकमेंड करूँगी कि डॉक्टर हसन की यहाँ पे आप आओ